ये है जनाब आपकी बेनेली। ट्रिप मीटर टोटल और ट्रिप मीटर बराबर तकरीबन बता रहे हैं, और माइल्स पर आवर और किलोमीटर्स पर आवर दोनों में दिखा रहा है। स्वीट। एक सेकंड थोड़ा सा रोशनी देखिए। ठीक है, इसको ये डिपर है, क्या है इसका डिपर, तो दबाइएगा ज़रा से देखिए। फुल लाइट। अच्छा, फुल लाइट के बाद एक ही है वो है। ठीक है, एलईडी देनी चाहिए थी। हैं? एलईडी दे देते हैं भाई। वो तो हर एक की अपना शौक होता है ना, जॉब का शौक होता है। को कंपनी से लगाना चाहिए। नहीं वो पता है, बाद जगहों पे एलईडी उन्होंने बैन की हुई है। हाँ, ये लाइट ये स्विच इन्होंने दे दिया है, अच्छी है, एडजस्टेबल है ये। एडजस्टेबल है। ब्रेक का आपका ना जी। 4 पॉइंट एडजस्टेबल ब्रेक का ये है। ठीक है ठीक है ठीक है। अच्छा, 4 भी अच्छे दे दिए, अगले जंप भी। अगले जंप अच्छे दिए। ठीक है। ब्लैक में ज़्यादा उठ रही है बाइक, हाँ, मेरे हिसाब से ब्लैक में बाइक ज़्यादा उड़ती हुई महसूस हो रही है थोड़ा सी, है ना। जंप हो गए, जंप भी एडजस्टेबल है पीछे से, कुछ बेहतरी तो है। वो जो डिस्प्ले मॉडल था उसके मुकाबले में कुछ बेहतरी लग रही है। हाँ वाक़ई। ये चाबी लगाई, ये अंदर ये लगाए, उसको उठाएं। अच्छी बैटरी है इसकी। आई थिंक ये आपकी 9 वोल्ट की बैटरी, 9 एम्पेयर की बैटरी है। आई थिंक ये 9 एम्पेयर वाली बैटरी होती है। हाँ, 9 की है। और यहाँ से चलो एक्सेस कर लिया, कुछ छोटी मोटी चीज़ इधर रख ली। क्या रखेंगे, पेपर कुछ भी नहीं रख नहीं सकते, बस मेंटेनेंस के लिए बस ये। मेंटेनेंस। ठीक है ना। तो ये आपकी लाइट वगैरह के पार्ट है, ठीक है। और ये पकड़ा, हाँ तो पकड़े में ज़रा घुमाओ, दबाएं। वही कॉर्डियल वाले टायर मारे हैं इन्होंने, देखिए 130 70 17। टायर तो चेंज हो जाएंगे। टायर कौन सा है? 130 130 70 17 है ना। हाँ, 130 ये सर 180 17 है। 180 17। हाँ 180 17 है। हाँ साउंड तो मज़ेदार नहीं है। यहाँ एक कैटालिटिक कन्वर्टर लगे होंगे यहाँ पर, या तो आप यहाँ से कटवा के बनाना पड़ेगा या तो या वहाँ से पूरा भी आएगा पीस। हाँ, वरना वो बोलेंगे जी हमारा आफ्टर मार्केट जो है वो बनाए। ये थी जनाब बेनेली। काफ़ी अपराइट, बैठ के काफ़ी अपराइट लग रही है। मुझे दूर से थोड़ी छोटी लग रही थी, लेकिन इट डज फील रियली अपराइट। मतलब इतनी समझे कि छोटी नहीं है बाइक, अच्छी लग रही है। प्रॉपर वीडियो तो इंशाल्लाह इसकी बनाएंगे थोड़ा सा। यहाँ से निकालते हैं थोड़ा सा।
और चलने में वाक़ईतन हल्की सी वो है, इतना मक्खन तो नहीं कहूँगा कि मैं जितना मक्खन इसको एक्सपेक्ट कर रहा था, लेकिन दी EFI सीम्स टू बी वर्किंग वेरी नाइस। और अभी ज़ाहिर है कि दिन के टाइम में हम इसको ज़रा सा थोड़ी सी इसकी रनिंग पूरी करते हैं या थोड़ी सी इसकी रनिंग बढ़ाते हैं। अभी तो सब कुछ खुलेगा, इसके चूल्हे खुलने वाली बात है, चूल्हे खुलती हैं तो फिर इंशाल्लाह इसको मज़ीद टेस्ट करेंगे। लेकिन सो फार नॉट बैड यार, बाइक बताती है कि हाँ भाई व्हाट इज़ इट मेड ऑफ, और वाक़ईतन क्वालिटी बिल्ड है। मैं ये नहीं कह सकता कि ख़राब क्वालिटी है, वो नहीं है जो मैं इसको कहूँ कि जी आप इसको इटालियन बाइक का है, लेकिन स्टिल नॉट बैड एट ऑल, ठीक है ना। इवन नहीं कहेंगे अगर आप चाइनीज़ बिल्ड कह लीजिए, उसके एतबार से भी प्रॉपर मेन स्ट्रीम बिल्ड लगती है बाइक की। एंड अभी इसको बहुत ज़्यादा नहीं खींचूँगा क्योंकि अभी ये ज़ाहिर है कि इट्स ओनली 32 किलोमीटर्स तो उस पर जा रही है, और मैं इसको 6000 RPM से ऊपर नहीं लेके जाना चाह रहा। लेकिन बड़ा मज़ेदार सा लुक आ रहा है, ऐसा लग रहा है कि चाइनीज़ से लिखी हुई है इस पर। हाँ नहीं, ये छोटे छोटे नन्हे मुन्ने से बाहर हैं इसके RPM के जो इसको बता रहे हैं। तो इट्स ऑल इन द प्रेजेंटेशन। और लाइट भी यार रात के हिसाब से इतनी बुरी नहीं है, जैसे बाज़ औक़ात होता है ना, जैसे सुजुकी वगैरह की होती है वो तो पता भी नहीं चलती लाइट्स ना, तो इसकी लाइट इतनी बुरी नहीं है, अच्छी चल रही है। और कम से कम विजिबिलिटी तो दे रही है रात के वक्त में। और प्लस मेरा वाइज़र भी अभी स्मोक्ड वाइज़र है, तो दैट्स द थिंग। इसको थोड़ा आगे से यहीं से घुमा लेते हैं, एक्सक्यूज़ मी आप भी। ये देखो, पांच गियर हैं और कलर प्रेजेंटेशन भी वेरी नाइस, नॉट बैड। टंकी भी मज़ेदार लग रही है। मैं पहले सोच रहा था बस चुन्नू मुन्नू होगी, टंकी मज़ेदार है, काफ़ी स्नग फिट हो रहा हूँ मैं। मतलब जहाँ भी उन्होंने रखा है इंसान के जो 2 अदद चीज़ें हैं जो जहाँ होनी चाहिए, वो सारी चीज़ें वहीं पे बैठी हुई हैं मेरे हिसाब से। एंड आई एम लाइक 5'9", तो 5 फुट 9 इंच के बंदे के हिसाब से भी बुरी नहीं है। आई लाइक, मुझे ये इस तरह के स्ट्रीट फाइटर लुक्स पसंद है। फैट बार इन्होंने दे दिया है विच इज़ प्रीटी डिसेंट, क्योंकि ये फैट बार आमतौर से स्ट्रीट फाइटर्स में अच्छा लगता है। और ये नहीं है कि वो सस्ते वाले, क्या नाम है वो, मैं नाम नहीं लेना चाहता, मतलब वो पाइप के ऊपर नहीं बना हुआ लग रहा, अच्छा लग रहा है फैट बार। एंड फर्स्ट इम्प्रेशन इस वाली बाइक के बारे में मेरा थोड़ा अच्छा ही है। तो लेट्स सी कि जब इसको ज़रा थोड़ा सा लॉन्ग टर्म चला के इसकी क्या क्या अव्वल व आखिर पता चलेंगे। ओ 80 नहीं 7000 RPM पे नहीं लगे है ना, प्यार मोहब्बत से खींचो। लेकिन राइड्स वेरी स्मूथ, ठीक है। और अभी फ्यूल इकोनॉमी इसकी देखते हैं कि कितनी मिल रही है। एवरेज फ्यूल एवरेज आप लोगों को रियल वर्ल्ड फ्यूल एवरेज की ऑब्जर्वेशन बताएंगे, क्योंकि जब खींच के चलाते हैं बेनेली TNT 25 को तो वो आपको 25 के आसपास देती है फ्यूल इकोनॉमी। मेरे ख्याल में वो 250 के हिसाब से थोड़ा सा ऑकवर्ड है। होपफुली कि ये 150 और जो इन्होंने क्लेम किया है। और सच्ची बात यह है कि मुझे अभी तक इसके अंदर वो 14.5 HP वाली पावर तो पता नहीं चल सकी। लेकिन अभी क्या टेस्ट किया हमने बाइक को, अभी कुछ टेस्ट भी तो नहीं किया हुआ। वंस ये थोड़ी खुलेगी पुलेगी ढुलेगी तब इसकी हम पावर को सही तरह से टेस्ट कर पाएंगे, तो ओनली टाइम विल टेल। लेकिन इन द मीन टाइम अच्छी है, मज़ेदार है। इसके जो स्टॉक टायर्स हैं, नॉट अ फैन ऑफ दो स्टॉक टायर्स, तो इस वजह से मैं बाइक के ऊपर कोई रिस्क भी नहीं ले सकता। takes a little bit getting used to। क्रेज़र, यूनिक क्रेज़र कह लीजिए, यूनिक क्रेज़र की अगर क्वालिटी अच्छी कर ली जाए तो ये बाइक बनती है। और जाहिर है कि यूनिक क्रेज़र आपकी जो कि ये कहिए कि फ्यूल इंजेक्टेड नहीं थी, कार्बोरेटर बेस थी, और ये फ्यूल इंजेक्टेड भी है। साउंड जाहिर है कि लोग हमारे वो रूल अमीर भाई ने कहा कि यार साउंड गड़ी हुई, साउंड कोई नहीं है जी। मैंने कहा हाँ जी साउंड तो कोई नहीं है, तो साउंड इसकी थोड़ी शायद बढ़ाई जाए।
अब वो बढ़ाने के तरीके हैं, या तो आप कंपनी का एग्जॉस्ट लगाएं या फिर आप इसकी एक एरर कोड को चलने देंगे, क्योंकि इसके आप देख सकते हैं, आपने शायद देखा हो या ना देखा हो वीडियो के अंदर, इस पर एक सेंसर लगा हुआ था एग्जॉस्ट के ऊपर इसके, ठीक है। तो लेट्स सी, एनीवे साइनिंग आउट।